हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है आपका? ठीक है, उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। तो मैंने अपने चैनल पे काफ़ी देर से वीडियो अपलोड नहीं की थी, काम थे कुछ घर में। और हमारा दूसरा चैनल भी कुकिंग विद देसी, उसका आप सब्सक्राइब लाजमी करें जो मेरे चैनल से देख रहे हैं। तो आज हम फिर से कीबोर्ड की वीडियो लाए हैं। जैसे आपने पहले देखा था A4 टेक कीबोर्ड लाए थे, उसमें मेरे से पानी गिर गया था। ठीक है, ये हम नया कीबोर्ड लाए हैं, अब हमारे घर के पास से मिला है ये। इसके प्राइस है 2400 रुपीज़। अब कंपनी का मुझे नहीं पता कंपनी कौन सी है, इसको अनबॉक्स करके देखते हैं। शायद इसके अंदर लिखो लेट्स अनबॉक्सिंग। ये देख कितना प्यारा कीबोर्ड है। इसके अंदर वाली शील्ड जो है वो ग्रे है, ऊपर बटन्स ब्लैक हैं। इसको खोल के देखते हैं जी, कंपनी कौन सी, नाम तो लिखा हुआ है। इस कंपनी का नाम है डू होनेस्ट। कीबोर्ड बहुत प्यारा है माशाल्लाह। इसके पीछे शील्ड ब्लैक कलर की बहुत प्यारी है, बटन भी बहुत स्मूथ चल रहे हैं, लैपटॉप की तरह बटन है इसके अंदर। चलें जी, इसकी वायरलेस जो केबल, ये वायरलेस कीबोर्ड है तो इसकी वायरलेस USB होगी। ये देखें, इसकी वायरलेस USB। उसके अंदर दो रिमोट वाले सेल डलते हैं, रिमोट वाले दो। ये देखें, जो रिमोट में आप यूज़ करते हैं वो सेल डलते हैं दो, प्लस साइड ऊपर ही रहेगी दोनों की। ये देखें, कभी भाई मुझे कहते हैं कि भैया आप गेमिंग की वीडियो डाला करें, और ये देखें इसका बटन गया, तो जी आएगी जल्दी गेमिंग की वीडियो भी। ये देखें, अब ज़रा हम लोग ना जाते हैं PC पे और आपको चेक कराते हैं इसको। ये देखें जी, मैं USB इसकी लगाने लगा PC के ऊपर। ये जी मैंने लगा दी PC के ऊपर USB इसकी। वो देखें, अभी चला के दिखाते हैं आपको। देखें जी, ये देखें बड़ा स्मूथली काम कर रहा है। कोई यानी जैसे कुछ होते हैं कि वो जो अड़ के चलते हैं, रुक रुक के चलते हैं, ये बहुत इजीली चल रहा है। देखें, तो जी मिलेंगे इंशाल्लाह कल। जज़ाकल्लाह।